हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुमको ऐसे शख्स की खबर न दूं जो दोज़ख के लिए हराम है और दोज़ख की आग उस पर हराम है। सुनो, मैं बताता हूँ, दोज़ख की आग हराम है हर ऐसे शख्स पर जो मिजाज का तेज़ ना हो, नर्म हो, लोगों से करीब होने वाला हो, नरम हो।